आपके परिवार में कोई दादा पिताजी ऐसे किसी व्यक्ति को वृद्धावस्था में काले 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 दाग हो गए थे शरीर में? इतना कंफर्म तो याद नहीं है, लेकिन कुछ अनुमानित है कि ऐसा था। किसको था? दादाजी को। ये कुंडली बिल्कुल सही। ठीक जी जी। आपका जन्म का समय आपका चेहरा देख के बताया गया 9 बजे सवेरे। अच्छा। और 9 बजे सवेरे का आपका जन्म का समय। इतनी बातें